अस्सलाम वालेकुम, मैं डॉक्टर मुमताज़ अता एक बार फिर आपको अपने यूट्यूब चैनल डॉक्टर मुमताज़ अता होमियो व्लॉग्स में वेलकम करती हूँ। दोस्तों, आज हम जो व्लॉग करने जा रहे हैं वो इस लिहाज से बहुत अहम है कि दरअसल ये जो आज डिस्कशन है ये एक अलामत है मुख्तलिफ बीमारियों की, डाइजेस्टिव सिस्टम से रिलेट करती है ये अलामत, और बाज़ औक़ात ये हमारे लिए बहुत ही मुश्किल का भी सबब बन जाया करती है। जी हाँ, आज हम बात करने जा रहे हैं हिचकियों पर। हिचकियाँ आना जो कि बज़ाते खुद एक बीमारी नहीं है, लेकिन डाइजेस्टिव सिस्टम में मौजूद कुछ ख़राबियों की निशानदेही ज़रूर करती है। और अगर ये एक नॉर्मल वे में आए तो इससे इतना ज़्यादा परेशान नहीं हुआ जाता है, लेकिन बाज़ औक़ात ये हिचकियाँ इतनी तवातुर के साथ आती हैं कि इन्हें रोकना बहुत ही मुश्किल अमल बन जाता है। तो आज हम बात करेंगे हिचकियों पर, लेकिन इससे पहले मैं ज़रूर आप लोगों को रिमाइंड करा दूं कि अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो काइंडली मेरा चैनल डॉक्टर मुमताज़ अता होमियो व्लॉग्स ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, मेरी व्लॉग्स को लाइक कीजिएगा और अपने फैमिली एंड फ्रेंड सर्कल्स में ज़रूर शेयर कर दिया करें। हो सकता है कि मेरी बताई हुई कोई भी रेमेडी या कोई भी बात आप लोगों के तवज्जुद से किसी और के लिए भी फ़ायदेमंद साबित हो सके। जज़ाकल्लाह। तो दोस्तों, अब हम आ जाते हैं अपने मौजू की तरफ। जैसा कि मैंने आपको बताया, हमारा आज का मौजू है हिचकियाँ आना। हिचकी दरअसल एक अलामत है जो कई अमराज में बतौर पेचीदगी के हमारे सामने आती है। अगर हम इस मर्ज़ की तफसील में जाएं तो ये एक ऐसा मर्ज़ है जो कई अमराज में किसी भी पेचीदगी की वजह से पैदा हो सकता है। बाज़ हालात में ये एक ख़तरनाक अलामत भी बन जाया करती है, जैसा कि अगर हम डायफ्राम के तशन्नुज को देखें तो अगर डायफ्राम तशन्नुज में मुब्तला हो जाता है तो फिर हिचकी की अलामत बहुत तवातुर के साथ आती है, जो कि निशानदेही करती है कि डायफ्राम एक सीरियस बीमारी में मुब्तला हो चुका है। ये मर्ज़ अमूमन मैदे की ख़राबी से भी पैदा हुआ करता है, बल्कि इसकी बहुत बड़ी रीज़न में मैदे की ख़राबी भी शुमार होती है। बाज़ औक़ात पेट के दीगर अमराज भी हिचकी पैदा करने का सबब बन जाया करते हैं। अगर हम ये काउंट करें कि ये मर्ज़ बच्चों में ज़्यादा होता है या अडल्ट्स में ज़्यादा होता है, तो चूँकि बच्चों का मैदा बहुत छोटा होता है और वो ज़्यादा खुराक अपने अंदर नहीं रख सकता, और बाज़ औक़ात ज़्यादा ओवर ईटिंग की वजह से या फिर दूध के बहुत ज़्यादा फट जाने की वजह से भी बच्चा हिचकियों का शिकार हो जाया करता है। अगर हम अडल्ट्स में बात करें तो नौजवानों में या थोड़ी ज़्यादा उम्र के लोगों में बदहज़मी का सबब भी एक होता है, जो कि हिचकी पैदा करने का सबब बन जाया करता है अमूमन अडल्ट्स में। इसी तरह अगर हम लिवर को लें तो लिवर का अगर काम सुस्त हो जाए या लिवर अपना काम करना कम कर दे तो भी जो बहुत सारी दीगर अलामत हैं उनमें से एक अलामत हिचकी आना भी शुमार होती है। इसी तरह से अगर हम मरीज़ देखें जो कि हिचकियों का शिकार होते हैं, उनमें हमें बहुत वाज़ेह और भी साइन एंड सिम्टम्स नज़र आते हैं, जिनमें दम घुटना, डकार आना, सीने की जलन और पेट में गुड़गुड़ाहट होना या फिर पेट में बहुत ज़्यादा दर्द हो जाना, क़े का आना, वॉमिटिंग का एहसास होना। डाइजेस्टिव सिस्टम से रिलेटेड जितने भी मेन सिम्टम्स हैं वो हमें इस हिचकी वाले पेशेंट में भी नज़र आया करते हैं। अब अगर हम बात करें उन लेबॉर्ट्री तशख़ीस की जो इस ज़मीन में हमें कराना बहुत ही ज़रूरी होते हैं, तो सबसे पहला लेबॉर्ट्री टेस्ट जो हमें कराना चाहिए वो पेट का अल्ट्रासाउंड, पेट का एक्सरे ये ज़रूर करा लेना चाहिए। और पीरियड में जो एक प्रोसेस है, इसके थ्रू देखा जा सकता है कि अगर मैदे में ख़राबी है तो वो
कहाँ है और किस हद तक हो चुकी है। इसी तरह से ब्लड सीपी कराना भी बहुत ज़रूरी होता है ताकि हमें इनकी प्लेटलेट्स काउंट्स या ईएसआर का पता चल सके कि अगर इन्फेक्शन है तो वो किस लेवल का है। चूँकि हमें अब ये मालूम हो चुका है कि मैदे की किसी भी ख़राबी की वजह से हिचकियाँ आना स्टार्ट हो सकती हैं, तो हमें ये भी मालूम होना चाहिए कि अगर मैदे की दीवारों में खराशें पैदा हो गई हैं या किसी भी वजह से मैदे के अंदर कोई ख़राबी पैदा हो गई है तो ये बड़ा रीज़न होगा हिचकियों का। और जब हम साइन एंड सिम्टम्स और लेबॉरेटरी तशख़ीस के थ्रू ये जान लेंगे कि असल रीज़न्स क्या हैं तो हम सिम्पटम वाइज जो है इलाज वो अपना स्टार्ट कर सकते हैं। अब आ जाते हैं हम होम्योपैथिक रेमेडीज़ की तरफ। वो कौन सी मेन रेमेडीज़ हैं जो कि हम साइन एंड सिम्टम्स के थ्रू दे सकते हैं अपने मरीज़ों को, और हिचकियों का मरीज़ का कामयाब इलाज हम कर सकते हैं। सबसे पहले तो अगर बहुत तवातुर के साथ हिचकियाँ आ रही हैं और रीज़न मैदे की तकलीफ़ ही नज़र आई है हमें, तो जिनसिंग 30 बहुत बेस्ट रेमेडी है। ये हर किस्म की हिचकियों में हम सबसे अव्वलीन रेमेडी के तौर पे इसको दे सकते हैं। इसी तरह अगर हमें पता चल जाए कि अगर जो है टकार आ रहे हैं मरीज़ को हिचकी के साथ साथ, और वो बदहज़मी का भी शिकार है और इसके साथ साथ मैदे पे सूजन भी नज़र आ रही है, तो क्यूप्रमेट ये भी 30 पोटेंसी में एक बेस्ट ऑप्शन हो सकता है हमारे पास। अगर मरीज़ शिकार है बदहज़मी का, खट्टी डकारों का, इसके साथ ही वो बता रहा है कि उसने कोई फैटी चीज़ें ज़्यादा खा ली हैं, सकील मुरगन ग़िज़ाएँ ज़्यादा खा चुका है और अब वो बेचैनी का भी शिकार है और साथ साथ उसे हिचकियाँ भी आ रही हैं, तो सबसे बेस्ट रेमेडी इस मौके पे हमारे पास है नक्स वोमिका 30, जो कि हम यूज़ कर सकते हैं और मरीज़ की इस किस्म की हिचकियों का बहुत कामयाब इलाज हम कर सकते हैं। इसके अलावा होमियो रेमेडीज़ में हमारे पास इग्नेशिया, कार्बावेट, चाइना ये बहुत बेस्ट रेमेडी है। ब्राइटा का बहुत बेस्ट रेमेडी है। अगर हम हिचकी के एज पर सिम्टम्स इलाज करना चाहें तो ये दवाएं भी हमारे लिए मावन साबित हो सकती हैं। तो दोस्तों, ये थी मेरी आज की व्लॉग। उम्मीद है कि आपके लिए नॉलेजेबल साबित हुई होगी। अगर आपको कोई भी मशवरा किसी भी किस्म का होम्योपैथिक से मुतालिक दरकार है तो आप मेरे कमेंट्स बॉक्स में आके कमेंट्स कर सकते हैं, और या फिर व्हाट्सएप नंबर पर ज़रूर आप अपना मसला बता सकते हैं, क्योंकि मेरी कंसल्टेशन ऑनलाइन भी दस्तयाब है। इसके साथ ही इजाज़त दीजिए, मिलते हैं अपने नेक्स्ट व्लॉग में। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।